आपके और भी खिलौने थे क्या? हाँ। हाँ, चोर ने और चोरी कर लिया है। हाँ। ओ, और ढूंढना पड़ेगा। हाँ। अरे आपके पास बहुत सारे खिलौने थे, कितने में आपने लिया था? 2000। 2000 में खिलौने लिए थे। वाह, आपके पास मतलब बहुत सारे खिलौने हैं। चलो और ढूंढने हम चलते हैं जंगल की ओर। आप उधर रेगिस्तान में चलो, ढूंढने चलते हैं हम। वाह, यहाँ रखो, ये देखो, ये क्या है? लगता है कुछ है इसमें। खोदो खोदो, जल्दी जल्दी से खोदो। खोदो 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 खोदो, जल्दी जल्दी से खोदो, जल्दी जल्दी से। वेरी नाइस, वेरी नाइस। खोदो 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 खोदो। वाह, क्या, वाह, ये क्या है? ये वेरी नाइस। ये क्या है? ये पानी में चलने वाला पानी में चलने वाला जहाज है। हाँ। अरे ये रेगिस्तान में चोरों ने छिपा दिया था। चोर लोग तो बहुत चलाए हैं, हम उनको पुलिस में कंप्लेन कर देंगे। वो चोर तो बहुत गंदे होते हैं। अरे वाह, देखो ये तो पानी में चलने वाला, रेत में चल रहा है। वेरी नाइस। ये देखो कितना अच्छा है बच्चों, ये देखो इसका हैंडल भी पकड़ने का है। वाह, वेरी नाइस। रख दो रख दो रख दो बच्चों। चलो बच्चों चलते हैं, चलो पकड़ो। रुको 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 रुको, आप वहीं पर रुको, मेरे को इधर से आने दो। वेरी नाइस। आप धीरे धीरे से आते जाओ, आते जाओ, आते जाओ, आराम से आओ। इधर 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 इधर, लगता है जंगल की ओर इधर है। हम लोग इधर ढूंढने आएंगे। देखो जंगल में बांस का लकड़ी है, न जाने क्या क्या है। ये देखो ईंट पत्थर का दुनिया है ये तो। वाह, ये क्या है? जेसीबी। वाह, वेरी नाइस। लगता है जेसीबी के इसको तोड़ दिया है। ओ, ये तो तोड़ दिया है। लगता है वहाँ पर कुछ जेसीबी का है, लेके आते हैं यहाँ पर छिपा के होगा। लेके आओ, वो जेसीबी का होगा। देखो ढूंढने को, यहाँ पर खेल के दिखाओ बच्चों, चला के दिखाओ इसको। वाह, वेरी नाइस। ये देखो जेसीबी का है बच्चों, जोड़ दो उसको, जोड़ दो। वाह, वेरी नाइस। वो पीछे का है, पीछे का जोड़ दो बच्चों, उसको पीछे में जोड़ो ना जी। वेरी नाइस, ये तो कितना अच्छा है। वाह, चलो इसको चला के दिखाओ। वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस। वाह, बम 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 बम। इसको चला के दिखाओ अच्छे से। बम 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 बम, यहाँ चला के दिखाओ। चलो यहाँ अच्छे जगह हम चला के दिखाओ। वाह, वेरी नाइस। ये देखो बच्चों कितना अच्छा सा जेसीबी है। वाह, वेरी नाइस। चलो लेके आओ इसको, अभी हम लोड कर देते हैं अपने ट्रॉली में। लोड कर दो, लोड कर दो। वेरी नाइस। देखो कितना अच्छा सा खिलौना हो गया है, बहुत सारा खिलौना हो गया है। वाह, चलो और जंगल के हम चलते हैं छोटा बाबू। चलो धीरे धीरे से पकड़ के उठा के चलो। चलो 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 चलते हैं, चलो चलो जंगल की ओर चलते हैं। लगता है यहाँ पर कुछ है, लगता है। खोदो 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 खोदो। अरे लगता है सफ़ेद कलर का कुछ दिख रहा है, वाइट कलर का। वो निकालो निकालो उसको, निकालो निकालो, जल्दी जल्दी से निकालो। वाह, ये तो बस है। देखो बच्चों, जैसा आप स्कूल में बैठ के जाते हो वैसा बच्चों बस का खिलौना है। वेरी नाइस। ये देखो बच्चों, बहुत अच्छा सा बस है। वेरी नाइस। चलो बच्चों, इस बस को आप ना थैले में डाल दो, और भी हमें ढूंढना है। चोर लोग बहुत शातिर हैं, हमारे खिलौने को चुरा चुरा के कहीं ले गए हैं। चलो जंगल की ओर ढूंढने चलते हैं। चलो बच्चों, चलो आ जाओ छोटा बाबू, आ जाओ आ जाओ, आप भी आ जाओ, आ जाओ छोटा बाबू। चलो चलो चलो, हम लोग ढूंढने चलते हैं खिलौनों को, ढूंढने चलते हैं खिलौनों को जंगल की ओर। देखते, अरे वाह, ये क्या है? ये चूहा है। ये, अरे चूहा है। चलो इसको टमाटर खिला दो। देखो हमारा ये चूहा है, चूहा का खिलौना है ये। चूहा वाला देखो कितना अच्छा सा खिलौना है। वाह, बहुत अच्छा सा खिलौना है। बच्चों लोग को दिखाओ चूहा वाला खिलौना को। वाह, छोड़ो ना, बच्चे लोगों को दिखाओ ना। वाह, कितना अच्छा सा है। टमाटर को खाने के लिए आया हुआ है। चूहा वाला खिलौना है, ये खिलौने वाला टमाटर है। डालो डालो इसको भी थैले में, आप लोग बच्चों डाल दो। वाह, वेरी नाइस। अरे हमारा बच्चा रो रहा है। क्या हुआ क्या हुआ? क्या हुआ? हम बहुत जंगल की तरफ आ गए, मुझे डर लग। अरे बाबू, नो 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 बाबू, डरते नहीं। जंगल है तो क्या हुआ? यहाँ पर सारे चोरों ने खिलौने को छुपा के रखा। इस जंगल में हमें ढूंढना होगा। देखो बच्चों, कितना खतरनाक जंगल है। वाह, ये हमारे बड़े भैया भी हैं, वो देखो कितना सारा आपके पास खिलौने हो गए हैं। नो नो बाबू, आप जंगल से मत डरो, यहीं पर हमें बहुत कुछ खिलौना मिलने वाला है। चोरों ने यहीं पर खिलौने लोगों को रखा है। चलो आओ थैले, हाँ चलो ढूंढेंगे हम लोग। बाबू आप रोना मत, हम आपको ढूंढ के देंगे। चलो भैया आप उसको पकड़ो, टॉय के पकड़ो, और हम खिलौने को ढूंढेंगे। आ जाओ बाबू, हम आपके खिलौने को जंगल में ढूंढ के देंगे। वेरी नाइस। अरे वाह, ये देखो मिल गया एक ठो। वाह, वेरी नाइस। ये देखो स्पाइडरमैन है। वाह, ये मतलब देखो बच्चों कितना अच्छे से बजा रहा है स्पाइडरमैन। वेरी नाइस।
देखा बाबू, मैंने कहा था ना जंगल में मिलेगा आपका खिलौना बोल के, है ना? बोला था कि नहीं बोला था? बोले थे। हाँ, वाह वेरी नाइस। देखो कितना अच्छे से बजा रहा है। वाह। हाँ बच्चों, आप इसको ना उसमें थाले में रख दो और ढूंढेंगे हम, और ढूंढेंगे हम, और ढूंढेंगे, और ढूंढेंगे। वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों, बहुत सारा खिलौना हो गया। अभी और क्या खिलौना को चोरी लोग किए हैं? हाँ। अरे वाह, और ढूंढेंगे, चलो ढूंढेंगे क्या है। अरे हाँ, आपके हाथ के नीचे है। वाह वेरी नाइस। ये देखो कितना अच्छा से, वाह वाह। ये देखो बच्चों, कितने अच्छे से बाबू खेल रहा है खिलौने को। बाबू और भी खेलो अच्छे से, ऐसे ऐसे जमीन में खिला, हाँ घसीट घसीट के खेलो। वाह बाबू, बाबू आपका हम पासिंग कर देते हैं आपके पास। वेरी नाइस। बाबू अच्छे से खेल रहा है। बाबू हंसो बाबू, आप खुश हो क्या? वाह बाबू तो खुश है। वेरी नाइस, वेरी नाइस। वाह, रख दो बाबू, और हम ढूंढने चलेंगे। चलो खिलौने लोगों को, चलो 1 2 3। बाबू ये थैला भर गया, चलो हम दूसरा थैला लेके आते हैं। चलो। अरे वाह, ये सही में थैला भर गया। दूसरे थैले को ले आओ, ले आओ, ले आओ। रहा। वाह बाबू, सारे खिलौने को इसी में डाल दो। वाह वाह, देखो कितना सारा खिलौना है। वेरी नाइस। चलो बाबू, जंगल में और ढूंढने चलते हम। ये ला। वाह, एक और कार, जल्दी जल्दी से डालो उसको, टाइम नहीं है हमें उसको देखने के लिए। और भी खिलौना हमें ढूंढना है। वाह, ये देखो क्या है। ट्रक। वाह, ये तो बहुत सुंदर ट्रक है। ऐसा ट्रक तो हमने जिंदगी में पहली बार देखा है। वेरी नाइस। चला के दिखाओ इसको। वाह गया, ये तो बहुत सुंदर ट्रक है बाबू। मैंने कहा था ना आपसे, बहुत सुंदर आपके पास खिलौने हैं। वाह, इसमें तो रेत लोड हो रहा है। चलो रेत को लोड कर दो बाबू। वाह, आप धीरे धीरे से चला के दिखाओ हो बच्चे लोग। गया, लोड हो गया। लोड हो गया। वाह, ये देखो, ये देखो, ये देखो बच्चों। अब रेत को थोड़ा सा खाली भी करके दिखाओ, ऐसे टेढ़ा करके, टेढ़ा करके। डंपर वाला स्टाइल में, डंपर वाला स्टाइल में करो, डंपर वाला स्टाइल में। वाह देखो, वेरी नाइस। कितने अच्छे से बाबू हमारा खेल रहा है। वाह वेरी नाइस बाबू। और खिलौनों को उसमें रखते जाओ अपने थैले में। वाह, और बड़े बाबू आप इसको पकड़े रहो, जंगल में हम ढूंढेंगे और आप इसको पकड़े रहो। चलो उसको पकड़ो हाथ में लेके, और हम ढूंढ। एक और है। हाँ, एक और है, कार है। वेरी नाइस। रखो रखो, जल्दी जल्दी, हमें और ढूंढना होगा। अभी तो बहुत सारा खिलौने हैं, अभी तो पूरा वीडियो बचा हुआ है बच्चों। चलो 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 चलो, जंगल में हम चलते हैं, जंगल में चलते हैं, जंगल में चलते हैं, जंगल में चलते हैं। बाबू और आ जाओ, और आ जाओ, और आ जाओ। और देखो क्या क्या है। अरे वाह, वो है, कुछ है, कुछ है। वाह वेरी नाइस, एक और मिल गया। वाह वाह, बजा के दिखा बाबू। वेरी नाइस। ये तो बंदर मामा वाला स्टाइल में बजा रहे हो आप। वाह, आप तो लग रहा है खिलौने वाले हो, आप तो लग रहा है खिलौने बेचते हो। वेरी नाइस बाबू, बहुत सुंदर सुंदर। वेरी नाइस। वाह, रखो रखो बाबू, रखो रखो। वेरी नाइस। अरे वाह, और आपके पास जेसीबी भी था क्या? हाँ। हाँ, वो कहाँ गया है जेसीबी? यहाँ है। अरे वाह, जेसीबी तो यहाँ है। चलो चलो, उसको करो लोड। वेरी नाइस, जेसीबी भी मिल गया हमारा। मैंने कहा था ना बाबू, जंगल में बहुत सारा खिलौना मिलेगा। अब हम इसको रख दे हैं। वाह वेरी नाइस। और ढूंढते हैं। चलो, आपके पास छोटा बाबू था क्या खेलने वाला? हाँ। कहाँ गए हैं? चोर ने जंगल में छुपा दिया। चलो ढूंढने चलते हैं, चलो ढूंढने चलते हैं बाबू। चलो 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 चलो। यहाँ है। अरे वाह, यहाँ है सच में। अरे वाह, देखो बाबू के पास छोटा वाला छोटा बाबू। अरे इसको मुंडी को तोड़ दिया है चोरों ने। हम चोर लोग को बहुत पिटाई करेंगे। चलो मुंडी को जल्दी जल्दी से जोड़ दो। वेरी नाइस। और चेयर में वहाँ पर बैठा दो, अच्छे से बैठाओ उसको बाबू को। हाँ, इधर दिखाओ, बच्चे लोगों को दिखाओ। वाह देखो बच्चों, कितना अच्छे सा है। वेरी नाइस। ये बहुत सुंदर बाबू है। अब क्यूट इसको क्यूट। हम लोग रख देते हैं। रख देते हैं। चलो बाबू को रख दो। बाबू भी देखो कितना खुश है, कितना गोरा बाबू है। देखो ये कितना गोरा है। बहुत गोरा। वेरी नाइस, वेरी नाइस। कितना गोरा बाबू। चलो। देखो हमारे पास कितने सारे, यहाँ पर कितने सारे खिलौने हो चुके हैं। यहाँ पास भी हो कितने गए। सारे और है खिलौने बच्चों। अभी और हमें जंगल में ढूंढना होगा। चलो बच्चों, जंगल में हम ढूंढने चलते हैं। यहाँ पर कुछ है। हाँ, वहीं पास है, कुछ है। लगता है यहाँ पर चोरों ने छिपा दिया है, कुछ है, हमें ढूंढना होगा। चलो बच्चों, हम धीरे धीरे से ढूंढते हैं। हमारे पास जेसीबी है। हाँ, जेसीबी से खोद के धीरे धीरे निकालते जाओ। जेसीबी से, अरे जेसीबी का खोदने का तो उधर है, हाथ से खोदो, हाथ से खोदो। मैं भी ले आता हूँ जेसीबी। हाँ चलो चलो, जेसीबी से खोद के निकालो, निकालो। कुछ है, कुछ है वहाँ पास, निकालो। वेरी नाइस। चलो चलो, निकालो निकालो निकालो। वेरी नाइस, निकालो निकालो। आप निकालते जाओ, निकालते जाओ। वेरी नाइस। वाह, ये तो बहुत सुंदर जानवर है बच्चों। देखो डायनासोर है ये। वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस। ये तो जानवर है रे बाबा। वेरी नाइस, ये तो बहुत सुंदर जानवर है। वाह, मैं तो यहाँ घूमने आया
अरे बाप रे, जानवर तो बोलने वाला जानवर है। वाह, क्या बोल रहा हो जानवर? कहाँ घूमने गए थे आप? जंगल में। ए बाबा, जंगल में गए थे? वेरी नाइस। ये तो बहुत खतरनाक जानवर है जो जंगल में घूमने के लिए गया था। वाह, चलो उसको टोकरी में रख दो, रख दो, रख दो। वेरी नाइस बच्चों, वाह।